अरे मोटी पेट पकड़ी है, आज शौचालय नहीं गई थी क्या? नए खरगोटन सब क्रियाक्रम करके आई हूँ। तो माजरा क्या है? तुम बताओ वो क्या चीज है जिसके बाद सिर और पूंछ है लेकिन वह जानवर नहीं है? मैं मैडम। लगता है इसका जवाब मैडम का बेटा होगा। सही बोला खरगोटन। क्या बोलूं भगवान, कुछ तो बोल। अरे मैडम के बेटे पर ताला लगा दे। नहीं मुझे डाउट है खरगोटन, मुझे तो डाउट ही डाउट है। अरे बोल वरना अभी उड़ा दूंगा। खरगोटन चल खड़ा हो। अरे घंटी बज गई, आज तो बच गया बेटा, आज भगवान ने बचा लिया, वरना वरना। अरे चंकू वो सुलभ शौचालय वाली कहाँ चली गई? अरे भाई लगता है कोई वीडियो को लाइक नहीं किया इसलिए वो नाराज होकर चली गई।